In this quick session, we'll cover a little bit about how to make creatives, what kind of creatives work well, if there are any guidelines about ad creatives, both banners and videos. So I will briefly talk about that. We first start with So we talk about the specification of the ad. Matlab, ad ki size kya honi chahiye, kya preferable ratio hota hai. So for banners, usually 1:1 aspect ratio, matlab square size ke jo banners hain, those work very well on ShareChat. So agar aap bana rahe hain, aim for 1080x1080 pixels. Ads banane ke liye, if you know Illustrator or Photoshop, then it's actually very good. But if you are new to design or aapko koi free tool dekhna hai, to there are a lot of tools available online where you can draw banners. Jaise Canva karke tool hota hai, Canva, jahan pe aapko bahut sare templates mil jate hain banners ke that you can readily use for advertising. Similarly for videos, videos mein jo hamara ideal aspect ratio hai wo hai 9:16. 9:16 jo phone ki size hoti hai, phone vertical screen jo hoti hai phone ki, wo aspect ratio hai. So agar aap kabhi video bana rahe hain to 1080 pixels by 1920 pixels ye standard size hoti hai phone pe video banane ki. Yahan pe we'll also share the presentation with you. कुछ कुछ चीजें जो आपको ध्यान रखनी है वाइल यू आर मेकिंग द वीडियोस, जैसे थोड़ी सी पैडिंग मार्जिन स्पेस आपको छोड़नी है लेफ्ट राइट बॉटम अप पे टू मेक द वीडियो लुक क्लीनर, और कोई एलिमेंट हो तो नॉइस नहीं आए. सो इसका ध्यान रखिएगा. ठीक है. There are also three different kind of ads which are visible on ShareChat. Ek native in-feed ad, ek full-screen video ad, aur ek exit interstitial ad. Main aapko quickly inke examples show kar deta hun. I'll cover translation versus transliteration in a minute. So ek to ye video feed ad ho gaya. ShareChat pe there is ShareChat TV, jahan pe bahut sare users video content consume karte hain. So, अगर आप एक वीडियो बना के देते हैं विच इज इन वर्टिकल साइज, तो वो वीडियो आपका इस तरह से यहाँ पे डिस्प्ले होगा. द रीजन वाई वी आस्क यू टू लीव टॉप बॉटम में थोड़ा थोड़ा स्पेस इज बिकॉज शेयर चैट की जो यूआई है ये एलिमेंट्स यहाँ पे आते हैं. सो वी डोंट वॉन्ट एनीथिंग इम्पॉर्टेंट ऑफ योर एड गेटिंग हिडन बाई दीज यूआई एलिमेंट्स. एक एग्जिट इंटरस्टिशियल है विच इज जब कोई ऐप क्लोज करते हैं उस समय उनको ये एड दिखता है. जो हमारे सबसे पॉपुलर एड हैं, विच इज ऑल्सो बैनर, यहाँ पे मोस्टली बैनर एड्स अच्छे चलते हैं, ये है नेटिव फीड एड. होता क्या है, जब भी कोई यूजर शेयर चैट की ऐप खोलते हैं तो फीड में जो सबसे पहली वाली वीडियो या बैनर हमने पिन करके रख रखा होता है वो उन्हें आपका एड वहां पे दिखता है. दिस इज नेटिव फीड एड. ठीक है. I will show you some examples also, but before that, I want to talk a little bit about the copy, translation versus transliteration. Share chat pe one of the benefits of advertising is ke aapki outreach can be to people who speak regional languages. Agar main sirf Marathi bolta hoon ya mujhe Hindi aur English nahi aati hai, I speak any of the southern Indian languages. So we can reach out to those users through ShareChat advertising. Ye effectively karne ke liye, jo aapki copy hai, should always be between 6 to 8 words. Or ye copy should be translated in the regional language. Now, there is a difference between translation and transliteration. Transliteration ka matlab ye hota hai, jaise maine English mein bola, let's go out. To agar main Hindi font mein ye let's go out likhta hoon, Devanagari font mein, that means it's transliteration. Lekin agar main Hindi mein ye likhta hoon ke aao chale, that will be translation. So,
हिंदी और इंग्लिश में ट्रांसलिटरेशन चलता है क्योंकि मेनी पीपल हु स्पीक हिंदी ऑल्सो स्पीक इंग्लिश एंड दैट काइंड ऑफ थिंग ऑल्सो वर्क्स इन अदर लैंग्वेजेस एज वेल. बट इफेक्टिवली जब भी आप कॉपी लिख रहे हैं तो कोशिश ये करें कि आप ट्रांसलेट करें और अपनी कॉपी शुड नॉट बी मोर देन 6 to 8 words. नाउ मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है विद ट्रांसलेशन बिकॉज वी हैव अ बिग टीम, तो हमारे यहाँ जो लोकल लैंग्वेज एक्सपर्ट्स हैं मैं उनसे ट्रांसलेट करवाता हूँ. आई डोंट जनरली यूज गूगल ट्रांसलेट क्योंकि ग्रामर की और मात्राओं की कई बार प्रॉब्लम आ जाती है. बट इफ यू आर यूजिंग गूगल ट्रांसलेट प्लीज मेक श्योर कि आपकी जो कॉपी है वो 4 या 5 शब्दों से ज्यादा बड़ी नहीं है, क्योंकि जितनी जितनी ज्यादा बड़ी कॉपी होगी उतनी ज्यादा एरर के चांसेस होंगे. सो दैट इज समथिंग टू कीप इन माइंड. ऑलराइट, आई विल शो यू अ फ्यू एड्स ऑफ द कॉम्पिटिटर्स एंड गिव यू माई फीडबैक ऑन द लर्निंग ऑफ इट कि क्या क्या चीजें यू कैन कीप इन माइंड वाइल मेकिंग अ वीडियो एड. बिफोर दैट आई वॉन्ट टॉक अ लिटिल बिट अबाउट प्रोसेस ऑफ क्रिएटिव एडवर्टाइजिंग. सो दिस इज समथिंग दैट इवन आई फॉलो. अगर आपको किसी भी प्लेटफॉर्म पर एडवर्टाइज करना है, लेट्स स्टार्ट विद द एंड गोल. आपको चाहिए क्या कि या तो कोई आपकी ऐप इंस्टॉल करे या आपकी वेबसाइट पे आके कोई प्रोडक्ट खरीदे. बेसिकली इसी तरह के आपके गोल्स होते हैं. सो स्टार्ट विद अ वेरी बेसिक क्वेश्चन विच इज कि मैं सामने वाले को ऐसा क्या कहूँ जिसको सुन के दे माइट फील कंपेल्ड टू इंस्टॉल माई ऐप और टू बाय माई प्रोडक्ट और टू लर्न मोर अबाउट माई कंपनी. सो ऑलवेज स्टार्ट विद दैट काइंड ऑफ क्वेश्चन. एक सेकेंड, कैन यू हियर मी नाउ? एम आई क्लियरली ऑडिबल? ऑलराइट, यू ऑडिबल? सो स्टार्टिंग विद दिस बेसिक क्वेश्चन के व्हाट शुड यू से टू समवन टू इंस्टॉल योर ऐप और बाय योर प्रोडक्ट और टू नो मोर अबाउट योर कंपनी. अब जैसे फॉर एग्जांपल वी हैव वन कंपनी which sells organic products, so specifically related to hair growth. हेयर ग्रोथ का अगर मुझे किसी को प्रोडक्ट बेचना है तो मैं उन्हें क्या कहूंगा वेरी सिंपल टर्म्स में कि इफ यू बाय दिस प्रोडक्ट आपके बॉल्ड स्पॉट्स खत्म हो सकते हैं. आई एम जस्ट अज्यूमिंग अ फ्यू की लाइंस हेयर, दैट कुड बी वन. इफ यू बाय दिस प्रोडक्ट आपके बाल बहुत ज्यादा लंबे हो सकते हैं. ठीक है, सो इस तरह के वंस यू थिंक अबाउट द प्रोडक्ट दैट यू आर ट्राइंग टू सेल एंड ट्राई टू कम अप विद मैसेजिंग कि अगर मैं किसी को ये कहूँ तो देर इज लाइकली अ चांस ही और शी विल बाय द प्रोडक्ट. अब जैसे वंस यू कम अप विद अ लिस्ट ऑफ मैसेजिंग दिस इज वॉट यू यूज टू कंसेप्चुलाइज एन एड. अब जैसे मैंने आपको बोला कि इफ यू बाय दिस प्रोडक्ट आपके बॉल्ड स्पॉट्स खत्म हो सकते हैं. नाउ यू कैन यूज द इमेज ऑफ बिफोर एंड आफ्टर. इट्स अ वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट. अगर आप एक बैनर बना रहे हो तो एक तरफ बिफोर कर दो, एक तरफ आफ्टर कर दो. यू कैन यूज स्टॉक इमेजेस. इमेजेस कहाँ से ले सकते हैं आप, आई विल कवर इन अ मोमेंट. बट जस्ट टू गिव यू एन आइडिया कि मेरा मैसेजिंग वाला जो पार्ट था वो बहुत क्लियर था. सो नाउ आई कैन इजिली कंसेप्चुलाइज कि मेरे को एड में क्या बनाना है. मुझे ये पता है कि इफ आई टेल समवन के बॉल्ड स्पॉट्स आपके कवर हो सकते हैं उससे पीपल माइट बाय माई प्रोडक्ट. तो एक बैनर में बिफोर एंड आफ्टर आई कैन शो इमेजेस ऑफ वन पर्सन विद बॉल्ड स्पॉट एंड यू नो द सेम पर्सन जिसके बॉल्ड स्पॉट्स कवर हो गए विद हेयर. तो दिस इज वन वे ऑफ डूइंग द एड. Now, if you are doing a video-based ad, so you start with a similar premise. Yes. So, in terms of before and after ad, you can do both banner-related ad, and you can also make video ads which show the transition, मतलब which show the journey के पहले ऐसा था, बाद में ऐसा है. So, definitely you can do before and after ads.
Anita, I am looking at your question. Either Seema or Radhika will be best suited to answer it. All right. So coming back to the process of creative advertising, let's start with the, let me take another example here. So home cleaning products, example लेते तो you ask yourself the same question कि मेरे पास ये home cleaning product है, मैं ऐसा क्या कहूँ, क्या message रखूँ जिससे लोग बागे product खरीदने में interested हों. So one kind of messaging could be कि this product sanitizes your entire home, ठीक है, which is very relevant in days like these right now. तो यू कैन मेक अ वीडियो एड जिसमें आप टेस्टिमोनियल डाल सकते हैं ऑफ पीपल, वेरी शॉर्ट टेस्टिमोनियल एड व्हिच टॉक अबाउट दिस कि मैंने प्रोडक्ट यूज किया एंड आई हैव सैनिटाइज माय होम, आई वाज वरीड अबाउट कोविड बट आई फील वेरी अश्योर्ड नाउ आफ्टर यूजिंग दिस प्रोडक्ट. और यू कुड ऑल्सो मेक अ ग्राफिक टेम्पलेट एड व्हिच टॉक्स अबाउट, वो जैसे डिटॉल वगैरह के एड नहीं होते, you see a dirty table and then Dettol swipe karta hai and then you see ke 99% trying to say is jab bhi aap koi ad banao, whether it's a banner ad or whether it's a video ad, always start with this question ke what should be my message. Once you have the message, think of a concept that communicates that message very well. उसके बाद में आप एक स्टोरी बोर्ड बना सकते हो. स्टोरी बोर्ड इज वेरी सिंपल, स्टेप बाय स्टेप, सीन बाय सीन के विजुअली दिखेगा क्या. अगर किसी सीन में स्क्रिप्ट लिखनी है, इफ इट्स अ ट्यूटोरियल बेस्ड एड है आपका या टेस्टिमोनियल बेस्ड एड है, अगर स्क्रिप्ट लिखनी है दैट कम्स अंडर कॉपी राइटिंग. उसके बाद एक्चुअल ऑडियो विजुअल, आई विल टेल यू वेरी ब्रीफली वॉट आर द सोर्सेज वेर यू कैन गेट ऑडियो फाइल्स एंड विजुअल फाइल्स. And then there is the part of graphic designing or animation or editing. You don't have to be a designer to be able to do all these. It helps if you have experience. Nahin toh, there are online tools like Canva where you can do this very simple drag and drop. So about audio visual, जब भी आप कोई advertising use करते हैं, be aware of the copyright issues. आप किसी और की फोटो एज इट इज यूज नहीं कर सकते हैं, आप किसी और की बनाई हुई वीडियोस एज इट इज यूज नहीं कर सकते हैं, या किसी मूवी का सॉन्ग आप एज इट इज यूज नहीं कर सकते हैं. देर आर कॉपीराइट इश्यूज इन्वॉल्व्ड. सो फॉर ऑडियो देर इज समथिंग कॉल्ड रॉयल्टी फ्री म्यूजिक. रॉयल्टी फ्री म्यूजिक या क्रिएटिव कॉमन्स का अगर किसी म्यूजिक पे लाइसेंस है, दोज काइंड ऑफ म्यूजिक यू कैन यूज इन द बैकग्राउंड. आई विल क्विकली शो यू एज एन एग्जाम्पल. So if I search online for royalty free music, there are a lot of websites जहां पे आप free में music use कर सकते हैं advertising के लिए. Pixabay is something जो I regularly use, basic instrumental background या इस तरह की चीजें, या आप YouTube पे भी search कर सकते हैं. I'll give you an example. Search for classical music. Just an example. Then go to filters. यहाँ पे Creative Commons का एक लाइसेंस होता है, which means कि आप वो जो ऑडियो फाइल है वो फ्रीली यूज कर सकें अपने कमर्शियल यूज के लिए इन एल्सवेयर. सो ये जो फाइल्स आती हैं, these are the ones that you can use, क्योंकि इनमें Creative Commons का लाइसेंस है, ये आप अपनी एडवर्टाइजिंग में यूज कर सकते हैं. Similarly for images, अगर एक Shutterstock करके वेबसाइट है, दिस इज एक्चुअली पेड वर्जन. यहाँ पे आप फोटोज वीडियोज वगैरह सर्च कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको पेड वर्जन नहीं चाहिए तो वेरी सिंपल, देर इज विकीमीडिया कॉमन्स, ये विकीपीडिया की ही है, यहां से आप फ्री के लिए इमेजेस वगैरह सर्च कर सकते हैं.
यहाँ पे इमेजेस, वेबसाइट, वीडियोस। सो मैंने होम डेकोर करके डाला तो Haridev, people want to see what you're searching. So I think we've frozen to the presentation. ओह अच्छा, लेट मी शेयर। वर यू नॉट एबल टू सी व्हाट आई वाज शोइंग? कैन यू सी माय स्क्रीन नाउ? Yes, we can. ऑलराइट, सो आई विल क्विकली गो थ्रू इट अगेन। जैसे ये विकिमीडिया कॉमन्स है, यहाँ पे यू कैन सर्च फॉर वीडियोस, ऑडियोस एंड इमेजेस, एंड ऑल ऑफ दिस इज फ्रीली अवेलेबल फॉर एडवर्टाइजिंग। यहाँ पे आपको सब कुछ नहीं मिल सकता है, तो यू कैन ऑल्सो ऑनलाइन, पिक्साबे जो वेबसाइट है वहां पे भी यू कैन सर्च फॉर इट। रॉयल्टी फ्री म्यूजिक आई विल शो अगेन। ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, नॉट जस्ट पिक्सावे, बट पिक्सावे पे यू कैन फाइंड लॉट ऑफ फ्री लोगोस, आइकन्स, फ्री म्यूजिक टू यूज। सो दीज आर सम ऑफ द प्लेसेस यू कैन डू। बाकी अगर आप ऑनलाइन सर्च करेंगे यू विल फाइंड प्लेंटी। देर आर सम न्यू मैसेजेस। अच्छा, आई एम सॉरी, आई होप यू कैन सी माई स्क्रीन। ओके, सो बैक टू द स्क्रीन नाउ। दिस इज द प्रोसेस फॉर क्रिएटिव एडवर्टाइजिंग। फर्स्ट स्टार्ट विद द मैसेज, देन एड के बारे में सोचना है, एड कैसा दिखेगा, क्या उसमें कॉपी होगी, किस तरह की विजुअल लैंग्वेज होगी। देर आर टन्स ऑफ सोर्सेज जहां से आप फ्री में वीडियो, इमेजेस एंड म्यूजिक यूज कर सकते हैं। आई शोड यू अ फ्यू, सो दिस इज दैट। हाँ, इसके अलावा देर आर अ फ्यू गाइडलाइंस आई वॉन्ट टू टॉक टू यू अबाउट रिलेटेड टू एडवर्टाइजिंग। जब भी आप कोई एड बना रहे हैं, स्पेसिफिकली वीडियो एड, पहले फ्यू सेकेंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इट। ठीक है, कुछ ब्रांड्स ऐसा करती हैं कि पहले फ्यू सेकेंड्स में अपना लोगो दिखाती हैं और फिर जूम इन करके, मतलब वो ट्रांजिशन देके, देन दे स्टार्ट विद द वीडियो एड। यू कैन डू दैट। नेटफ्लिक्स इज अनदर कंपनी जो क्या करती है, पहले 3-4 सेकेंड में मूवी की या टीवी सीरीज की क्लिप दिखाती हैं, एंड देन दे शो लोगो, उसके बाद में दोबारा से एड शुरू करती है। सो आप जो भी करें, पहले फ्यू सेकेंड्स में यू हैव टू बी इंटरेस्टिंग, या एटलीस्ट अपनी ब्रांड का लोगो कहीं पे प्लेस कर दें। जो आपको ये अज्यूम करके चलें कि 5 या 6 सेकेंड के बाद आपका एड कोई नहीं देख रहा है, तो वॉट एवर यू नीड टू कन्वे वो पहले शुरू के कुछ सेकेंड्स में ही कन्वे करना है, इफ दैट इज द लिमिटेशन यू हैव। सो बी माइंडफुल ऑफ इट के पहले फ्यू सेकेंड्स में यू हैव टू बी इंटरेस्टिंग। सारा अगर आपका छोटा ही एड है तो देर इज नथिंग क्वाइट लाइक इट। 5 या 10 सेकेंड के जो एड्स होते हैं उनको बम्पर एड्स कहते हैं। तो अगर आप छोटा ही एड बना रहे हो तो दैट्स गुड, नहीं तो पहले फ्यू सेकेंड्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। उसमें लोगो प्लेसमेंट या स्टोरी लाइन अपना जो है वो अच्छा, या अगर आप मान लो जैसे कोई डिस्काउंट रन कर रहे हो, 50% डिस्काउंट ऑन द प्रोडक्ट, सो मेंशन दैट इन द फर्स्ट फ्यू सेकेंड्स। इस तरह की जो चीजें हैं, द बिग टेक अवेज, वो पहले 1-2 सेकेंड या 3 सेकेंड के अंदर अंदर प्लीज ट्राई टू कम्युनिकेट दैट। सेकेंड थिंग आई वांट टू टॉक टू यू अबाउट इज एक्सपेरिमेंटिंग विद डिफरेंट लेंथ्स। सो अगर मान लो आपने एक एड बनाया है 30-40 सेकेंड का, सो वो 30-40 सेकेंड का जो एड है, यूजुअली लॉन्ग ड्यूरेशन एड्स अच्छे नहीं चलते। थिंक अबाउट इट, आपने भी कितने लंबे एड्स देखे होंगे। सो आई वॉन्ट यू टू डू वन थिंग, अगर आप कोई बड़ा एड बनाते हैं तो उसके 3-4 वर्जन्स और जरूर बनाएं, 5 सेकेंड का या 10 सेकेंड का, 15-30 सेकेंड का, मतलब बेसिकली छोटे सेकेंड्स के वर्जन्स और बनाएं, और वो आप चला के देखें।
देर इज वेरी गुड चांस कि उन चारों में से या तो बड़ा वाला चल जाएगा तो ठीक है, नहीं तो जो छोटे वाले हैं देर इज अ गुड चांस कि वो वाले एड्स चल जाएं, ठीक है। एक ये चीज, इसके अलावा हाँ, सेलिंग प्रोडक्ट एक्सपीरियंस इज इम्पॉर्टेंट। मतलब अगर आप ये कहें, इफ आई टेक एन एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए आपकी ई कॉमर्स की वेबसाइट है या मोबाइल ऐप है, अगर आप ये कहें कि हमारा प्रोडक्ट, हमारा सेलिंग एक्सपीरियंस, बाइंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, डिलीवरी भी ऑन स्पॉट है ऐड में, ये मतलब इट्स इक्विवेलेंट टू वो गेम ऑफ थ्रोन्स की सेइंग है ना, एनी किंग हु मस्ट से ही इज द किंग इज नॉट ट्रू किंग। तो रादर देन सेइंग लॉट ऑफ गुड थिंग्स अबाउट योर ब्रांड, शो द यूजर हाउ द वेबसाइट फील्स लाइक, हाउ द मोबाइल ऐप फील्स लाइक। तो जो आपका एड है उसमें आप अपने मोबाइल फोन का स्क्रीनशॉट दिखा सकते हैं या रिकॉर्डिंग दिखा सकते हैं, हाउ इट इज यूज्ड, परचेस का जो एक्सपीरियंस है कि कैसे यूजर क्लिक करता है, कैसे प्रोफाइल बनाता है या कैसे प्रोडक्ट सेलेक्ट करता है, कैसे बाय करता है। तो जो मोबाइल का एक्चुअल प्रोडक्ट एक्सपीरियंस है, या आपका मोबाइल ऐप ही नहीं और भी जो प्रोडक्ट एक्सपीरियंस है, इफ यू आर सेलिंग होम क्लीनिंग प्रोडक्ट तो देन हाउ टू यूज इट, उसकी अगर वीडियोस वगैरह हैं तो दैट सेल्स मच मोर देन सेइंग यार ये बहुत अच्छा प्रोडक्ट है खरीद लो, ठीक है। आई हैव ऑलरेडी स्पोकन टू यू अबाउट इंट्रोड्यूसिंग योर ब्रांड अर्ली इन द एड, जितनी जल्दी हो सके एड में, स्पेशली विद इन फर्स्ट 5 seconds अपनी ब्रांड इंट्रोड्यूस कर दीजिए। इसके अलावा इन वीडियो एड्स, इफ यू रियली वॉन्ट टू डू वेरी गुड देन एक्सपेरिमेंट विद डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ एड। तो एक तो जैसे टेस्टिमोनियल टाइप के एड्स हो गए, जहाँ पे यूजर्स या एक्टर्स आपके प्रोडक्ट का रिव्यू दे रहे हैं कि मैंने ये यूज किया था, बहुत अच्छा बना। एक सिनेमैटिक एड्स हो गए, जैसे जो हम ऑनलाइन या टीवी पे देखते हैं एड्स, आपने एक एजेंसी हायर की, प्रोडक्शन किया और वो एड बना जिसमें 2-3 एक्टर्स हैं, वो इंटरेक्ट कर रहे हैं। एक इन्फ्लुएंसर टाइप के भी एड्स हो गए, जैसे अगर आपने कोई सेलिब्रिटी हायर कर रखी है, दे कुड ऑल्सो फीचर इन योर एड और वो भी आपके एड का इंट्रो दे सकते हैं कि ये प्रोडक्ट है, ऐसे यूज करना है, या मैंने किया था एंड लुक दिस इज द एक्सपीरियंस। आप एक्चुअल यूजर एक्सपीरियंस भी दे सकते हैं और कुछ नहीं देना आपको एड में, बस ये एक्सपीरियंस दिखाना है कि जो यूजर है वो प्रोडक्ट यूज कैसे करता है, ऐप कैसे चलती है, या अगर आपका फिजिकल प्रोडक्ट है तो वो कैसे चलता है। और अगर आपका प्रोडक्ट कुछ ऐसा है जिसमें यूजर कंटेंट खुद बनाते हैं, जैसे जो शेयर चैट है उसमें लॉट ऑफ यूजर्स मेक वीडियोस ऑन देयर ओन, तो अगर आपके पास में भी यूजर जनरेटेड कंटेंट आता है, इफ योर प्रोडक्ट इज लाइक दैट देन यूज दैट एज वेल। कई गेमिंग एप्स ऐसी होती हैं जिनमें बहुत सारे गेमर्स रिकॉर्ड करते हैं, स्ट्रीम करते हैं, तो यू कैन ऑलवेज यूज दो स्ट्रीमिंग्स एज पार्ट ऑफ योर एड्स एज वेल। जितना सिंपल होगा विद सिंपल CPA, सिंपल कॉपी, उतने बढ़िया एड चलते हैं। तो यूजर जनरेटेड इज अनदर कॉन्सेप्ट दैट यू कैन यूज, ठीक है। इसके अलावा हाँ, एक और चीज आई वॉन्ट टू शेयर विद यू, ऑलराइट। So, एक I want to emphasize on this CTA and end slate. CTA का मतलब है call to action, और end slate मतलब अगर आपकी वीडियो है या अगर आपका बैनर है तो जो विजिबल चीज है जहां पे यूजर देख के क्लिक कर सकता है या उसको लगे कि ये किस चीज के बारे में है, that is end slate. तो अगर आप वीडियो एड बना रहे हैं या बैनर ऐप बना रहे हैं किसी ऐप को लेकर, इफ यू हैव अ गेमिंग ऐप और एन ई कॉमर्स ऐप, तो इस तरह के ये जो डाउनलोड बटन्स हैं, ये स्टैंडर्ड बटन्स हैं, आपको ऑनलाइन मिल जाएंगे फॉर एप्पल स्टोर एंड फॉर गूगल स्टोर, ये अपने बैनर्स में या अपनी वीडियो के एंड स्लेट्स में जरूर लगाएं। अदरवाइज अगर आपके पास में नॉर्मल प्रोडक्ट है किसी ई कॉमर्स से रिलेटेड या जो ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं, purchase now, or मतलब what I want you to do is focus on the CTA, ये जो button होता है जिसपे click करके या जो final आप message देना चाहते हैं एक दो word का,
कि बाय नाउ यूज डिस्काउंट नाउ, इस तरह की चीजें यू कैन एक्सपेरिमेंट विद दोज के डाउनलोड टुडे. तो मल्टीपल सीटीए से यू शुड एक्सपेरिमेंट, सी कौन से वाले सीटीए आपके अच्छे चल रहे हैं एंड देन यू कैन रेप्लिकेट दोज मोर फॉर द एड. So I'll quickly cover this again and uske baad mein I will show you some of the reference ads ke sabse jo pehle ke shuru ke 4-5 seconds hai, they are very important. If you are giving a big discount wo pehle 3-4 second mein mention kar dijiye. Agar aapki koi celebrity hai video ke andar wo bhi pehle पहले के जो सेकंड्स हैं उनमें मेंशन कर दीजिए. आपकी ब्रांड की जो विजिबिलिटी है वो भी इनिशियल फ्यू सेकंड्स पे होनी चाहिए. इफ यू हैव अ लॉन्ग एड, मतलब आइडियली तो आई वुड रेकमेंड यू 15 से 20 सेकंड का एड इज आइडियल इन ऑल सर्कमस्टांसेस एंड दिस इज समथिंग दैट वी हैव अराइव्ड आफ्टर अ लॉट ऑफ आइटरेशंस. सो 15 से 20 सेकंड इज द आइडियल ड्यूरेशन. बट लेट्स से आपके पास में बड़ा एड है, 30 सेकंड का एड है या 40 या 45 सेकंड का एड है, तो आई वॉन्ट यू टू मेक स्मॉलर वर्जन ऑफ इट, 5 सेकंड का या 10 सेकंड का या 15 या 20 सेकंड्स का. और वो आप सारे वर्जन आप ट्राई करेंगे, यू कैन सी फॉर योर सेल्फ विच ड्यूरेशन वर्क्स बेस्ट फॉर योर कंपनी. सेल प्रोडक्ट एक्सपीरियंस, इससे मेरा मतलब जैसे मैंने आपको बताया, या तो आप अपनी ऐप दिखाइए या आप वो वीडियो दिखाइए जिसमें प्रोडक्ट यूज हो रहा है. ठीक है, सो इवन इफ योर प्रोडक्ट इज वेरी सिंपल, इट्स कटलरी और you know it's home cleaning appliances, you can show videos of product being used and that makes much more difference than you know simply a graphic ad which says ki ye wala product bahut acha hai ise use kar lo. Different styles of ad I spoke to you about, the ones which work really well in my experience ke actual product experience wale jo ad hote hain wo sabse acche chalte hain. Theek hai. Alright, so ye basic guidelines ho gayi. Now I will show you a few I will show you a few ads. So, ये एड्स आपके रेफरेंस के लिए हैं. कुछ चीजें, फॉर एग्जाम्पल इफ यू सी इन दिस एड, जो सिटी बैंक का लोगो है वो शुरुआत से ही है, सो यू नो कि ये कौन सी कंपनी का एड है. तो एक दिस इज सम अ लर्निंग दैट यू कैन टेक होम कि आपका अगर आप एड शुरू कर रहे हैं तो अपनी ब्रांड की विजिबिलिटी शुरुआत के कुछ सेकेंड्स में होनी चाहिए. Now, good thing about this ad is कि ये 10 seconds से कम duration का है, सिर्फ 9 seconds का है. So before I even know it, ये ad खत्म हो जाता है तो मुझे ज्यादा दिक्कत है नहीं. Second, it's a very simple, इस तरह के ad को कहते हैं हम graphic या text animation ad. ये बहुत सारी websites हैं online जहाँ पे इस तरह के simple ads बना सकते हैं without any design knowledge whatsoever. बस आपको टेक्स्ट वगैरह लिखना होता है और म्यूजिक सेलेक्ट करना होता है और ये सब ऐड आप वहां से बना सकते हैं. इम्पॉर्टेंट थिंग इन द फर्स्ट फ्यू सेकेंड्स, ये अगर पहले वाली स्लाइड में आता तो मुझे और ज्यादा प्रेफरेबल होता कि एग्जैक्टली मैं ऑफर क्या कर रहा हूँ वो और जो मेरा प्रोडक्ट है वो दोनों चीजें जितनी जल्दी हो सके फर्स्ट फ्यू सेकेंड्स के अंदर अगर विजिबल हो तो दैट वुड बी मोर आइडियल. So this is something that I wanted to show. अगर आपका banking से related product है तो जो आप offers दे रहे हैं वो पहले few seconds के अंदर अगर आप mention करें तो that's more ideal. मेरे पास है ना ICICI Bank iMobile Pay app. तो मैं किसी भी पेमेंट ऐप के QR कोड को स्कैन करके पे कर सकता हूँ. लेकिन तुम्हारे पास तो ICICI Bank अकाउंट है ही नहीं. Now finger on your lips. अब सुनो. Sorry. You can see this ad. ऐप से किसी भी बैंक के सेविंग्स अकाउंट को लिंक कर सकते हैं. अभी.
Yes, we did. So, इस ad से there are a few learnings I want to give you. पहली, this ad has used voice over in the background. ठीक है, apart from a background music. This is also something you can do. If you have some experience in voiceover recording, आप अपने phone से भी record कर सकते हैं. नहीं तो आजकल बहुत सारी वेबसाइट है, जैसे एक फीवर करके वेबसाइट है, FIVRR, वहां पे 500 रुपए इन बोथ इंडियन वॉइस एंड बाहर की वॉइस, हिंदी एंड ऑल्सो लोकल वर्नैक्युलर्स. सो वॉइस ओवर ऑल्सो वर्क वेरी वेल. जो मैसेज है आपका वो इजिली कम्युनिकेट हो जाता है. अगर आप इस एड में देखें तो दे आर डूइंग कपल ऑफ थिंग्स वेरी वेल, विच इज पहले ही सेकेंड में यू सी द ब्रांड लोगो. सो आपको पता लग जाता है कि आप कौन से एड के बारे में, कौन सा एड किस कंपनी का देख रहे हो. सेकेंड चीज, द गुड थिंग दैट दे डू इज दे ऑल्सो शो यू द UI, और UI इन्होंने बहुत सिंप्लीफाई करके दिखा रखा है. तो even if I don't use iMobile app, I know how it looks like. They give a rundown of how to use it. So mera dhyan in characters pe nahi hai, but I am actually focusing on the UI, and which is much better selling. And finally, they show me an end slate, which is this. Download kare. जैसे फॉर एग्जाम्पल हम शेयर चैट के इंसलेट्स में हम एक वॉइस ओवर यूज करते हैं, डाउनलोड शेयर चैट. वैसे ही आप भी अपने हाँ दैट्स राइट फेवर, मैं एक बार दोबारा और कंफर्म कर लेता हूँ. हाँ आई थिंक ये वाला है जो अभिषेक ने लिखा है. यस ऑलराइट. सो हमारे बहुत सारे इंसलेट्स में ऑडियो, वैसे ही आप भी अपने एड्स में एक पंच लाइन ऑडियो सिग्नेचर डाल सकते हैं. इफ यू आर मेकिंग एन एड अबाउट डाउनलोडिंग एन ऐप, और अगर आप कुछ कोई प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो बाय नाउ और मेक यूज ऑफ डिस्काउंट नाउ, इस तरह के एक दो तीन वर्ड्स का ऑडियो सिग्नेचर डाल सकते हैं अपने वीडियो के इंसलेट पे. This, by the way, is the end slate. End slate needs to be very simple. In fact, अगर आप ये नहीं भी लिखेंगे ना तो भी चलेगा. आपको अपना लोगो डालना है, जो भी CTA आप डालना चाहते हैं मैसेज, और इफ इट्स एन ऐप देन दीज काइंड ऑफ बटन्स, अदरवाइज नॉर्मल बटन. आई विल प्ले अनदर ऐड. दिस This is an ad of a movie, I think, by Z5, Bob Biswas ki. I'll play it. पहला तो इफ यू सी देयर इज ऑलवेज अ लोगो ऑन द टॉप लेफ्ट कॉर्नर व्हिच हैज अ क्लियर मैसेजिंग यू नो प्रेजेंट. इससे कितना फर्क पड़ता है कितना नहीं पड़ता वो एबी टेस्टिंग करके पता लगता है, बट एटलीस्ट अगर आपका लोगो है हमेशा हर फ्रेम पे तो पता लगती है कौन सी ब्रांड का है, ड्यूरेशन का है. लेकिन इन्होंने ये सेम एड बहुत सारे मल्टीपल वेरिएशन में बना रखा है, 15 सेकंड का, 30 सेकंड का, 40, 45, 1 मिनट का, 1.5 मिनट का और 2 मिनट का. मूवी के ट्रेलर्स हैं तो अलग अलग ड्यूरेशन में बनते ही हैं, और फिर आखिरी में यू सी एन एंड स्लेट. अगर आप कोई ऑफर चला रहे हैं तो वो आप एंड स्लेट में डाल सकते हैं. इस तरह का अगर आपके प्रोडक्ट में कोई ऑफर है वो एंडस्लेट पे भी विजिबल हो सकता है. यहाँ पे दे शुड हैव डन इंस्टॉल नाउ और डाउनलोड नाउ के बटन्स, बट यू नो एन ओवरसाइट.